हमारे जादू तैयार हो जाने के लिए है। ये देखो भाई, हम जा रहे हैं, बंदे हमारे रेडी हो रहे हैं। बारिश लगी हुई है, बारिश में बंदे हमारे रेडी हो रहे हैं। देखो कितनी बारिश लगी हुई है। ये हमारे मनोहर सर, पीछे अनुज जी। ठीक है, ये FZ पे जा रहे हैं, आगे अपना स्प्लेंडर लगा हुआ है। मनोहर सर, आप कुछ बोलना चाहते हो? मनोहर सर, आप कुछ बोलना चाहते हो? अनुज जी, आप बोलना चाहते हो?